الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله الذي أرسل إلى الناس كافة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا فبلغ الرسالة وأدى الأمانة وقام بالحجة ونصح الأمة وتركنا على المحجة البيضاء التي لا يزيغ عنها إلا هالك صلى الله تعالى وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون والأرض فرشناها فنعم الماهدون ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون ففروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين وقال تعالى من يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب وقال تعالى يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون وقال تعالى وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون وقال تعالى ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة
قال تعالى إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون وقال تعالى إن الذين اتخذوا من مسهم طائف من الشيطان تذكروا فإذا هم مبصرون صدق الله العظيم وقال النبي سيدنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم من أحب لله وأبغض لله وأعطى لله ومنع لله فقد استكمل الإيمان قال تعالى ذاق طعم الإيمان من رضي بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم رسولا أو كما قال صلى الله تعالى عليه وسلم اللهم صل وسلم على سيدنا نبينا مولانا محمد وعلى آل سيدنا نبينا مولانا محمد وبارك وسلم كما تحب وترضى عدد ما تحب وترضى إلا الله دوست بھائی مذہب ایک وقت تھا کہ جب آج سے 1500 سال قبل دنیا سخت گمراہی سخت اندھیرے سخت بگاڑ اور آخری درجے کی تباہی کے دہانے پر تھی دنیا کے اندر چاند بھی تھا سورج بھی تھا آسمان بھی تھے زمین بھی تھی ہواؤں کے جھونکے بھی تھے سمندر کی خاص لہریں بھی تھیں سمندر کی تہ میں رہنے والی مخلوق تھیں مخلوق بھی تھی مچھلی بھی تھی سمندر کی تہ میں پایا جانے والا موتی بھی تھا پہاڑ بھی تھے درخت بھی تھے ندی نالے بھی تھے قلعے بنگلے بھی تھے بارش کے موسم کی بارش تھی گرمی کے موسم کی تپتی ہوئی دھوپ تھی سردی کے موسم میں برف کی طرح جما دینے والی ٹھنڈک بھی تھی اس کائنات میں خوشیاں بھی تھی غم بھی تھا شادی بھی منائی جاتی تھی غم کے آنسو بھی موت کے موقع پہ بہائے جاتے تھے سب کچھ تھا کائنات میں سب کچھ تھا یہ چلنے والا دو پاؤں پر چلنے والا انسان بھی تھا ایک زبان سے بولنے والا انسان بھی تھا دو آنکھوں سے دیکھنے والا انسان بھی تھا دو کانوں سے سننے والا انسان بھی تھا زبان سے چھک کر ٹیسٹ لینے والا انسان بھی تھا اپنی زبان سے بول بولنے والا انسان بھی تھا ماؤں کی گود سے بچے بھی پیدا ہوتے تھے خوشیاں بھی منائی جاتی تھیں امیروں کے تخت و تاج بھی تھے غریبوں کا فقر فاقہ بھی تھا سب کچھ تھا پر اس کائنات میں وہ نہیں تھا جو ہونا چاہیے تھا سب کچھ تھا پر بڑی سخت دلخراش صورت حال یہ تھی کہ انسانیت نہیں تھی انسان کی شکل میں چیتا تھا انسان کی شکل میں بھیڑیا تھا انسان کی شکل میں درندہ تھا
इंसान की शक्ल में बंदर था, इंसान की शक्ल में चलने वाला, चीड़ भाड़ करने वाला सांप बिच्छू से ज्यादा सख्त तरीन ये मखलूक था। क्यों? कि इस कायनात के अंदर सब कुछ हो लेकिन इंसानियत अगर नहीं है तो कुछ भी नहीं। सूरज की रोशनी का नफा नहीं मिल सकता, चांद की मीठी रोशनी का नफा नहीं मिल सकता। सारी चीजें मौजूद हो लेकिन अल्लाह भी अल्लाह आसान फरमाए इस कायनात में अगर इंसानियत ना हो तो सब कुछ होते हुए भी कुछ नहीं हो सकता। घर में खाना मौजूद है, भूख भी लगी है, लेकिन अगर इंसानियत नहीं है तो भूखे की भूख नहीं मिट सकती। जमीन अपने वक्त पे गल्ला उगा रही है, अल्लाह के हुक्म से गल्ला उगा रही है, लेकिन अगर जमीन पे चलने वाले इंसानों के दिल में इंसानियत नहीं, खुदा खैर करे, तो फिर वो गल्ला होते हुए भी सख्त फाके का मंजर सामने आएगा। मां की गोद में जन्म लेने वाला वो सबूत जो जिसे हकीकत में सबूत कहना चाहिए, लेकिन अगर इंसानियत नहीं है तो मां की गोद में जन्म लेने वाला सबूत सबूत नहीं होगा, वो कबूत कहलाएगा। दरख्त के साए होंगे लेकिन उस दरख्त के छांव में बैठने से इंसान महरूम होगा, क्योंकि इंसान में खत्म हो चुकी होगी। क्यों? कि इंसानियत जब खत्म होती है तो जुल्म आता है, इंसानियत जब खत्म होती है तो नाखून बहते, इंसानियत जब खत्म होती है तो माल का भारत इस्तेमाल आता है, इंसानियत जब खत्म होती है तो आंखों के अंदाज खूंखार हो जाते हैं, इंसानियत जब खत्म होती है तो जबानों का बोल जहरीला होता है, इंसानियत जब खत्म होती है तो आसमान और जमीन के तेवर बदल जाते हैं। मेरे भाइयों, बुजुर्गों, दोस्तों, सुनो और हमारा दिल से सुनो, और जहां तक आवाज पहुंच रही वहां तक के सारे इंसान सुनो और सारे जिन्नात भी सुनो। इस कायनात का असल मसला चीजों के घटने और बढ़ने पर नहीं हल होता। इंसानियत की असल परेशानी चीजों के घटने पर नहीं है, और इंसानियत की असल खुशहाली चीजों के बढ़ने पर नहीं है, बल्कि इंसानियत की असल परेशानी इंसानियत की मौत पर है, और इंसानियत की असल खुशहाली इंसानियत की बहाली पर है। इंसान जब बिगड़ता है तो सारा खूंखार मंजर सामने आता है, फिर उस बिगाड़ और खराबी की नुहूसत से वीरानी आती है, तबाही आती है, जलजले आते हैं, हुकूक खत्म होते हैं, फिर मां तरसती है, मां तरसती है बेटे की शफ़क़त और मोहब्बत भरी निगाह के लिए, बेटा तरसता है बाप की मोहब्बत के लिए, बीवी तरसती है शोहर की अपनाइयत के लिए, और शोहर तरसता है बीवी की वफादारी के लिए, अमीर तरसता है गरीबों की इयादत और मोहब्बत के लिए, और गरीब तरसता है अमीरों की शफ़क़त भरे साए के लिए, छोटा तरसता है बड़ों की शफ़क़त के लिए, और बड़े तरसते हैं छोटों की जानिब से एहतराम के लिए। इंसानियत की खराबी, इंसानियत का खत्म होना इस कायनात का सबसे बड़ा अकाल है, और इंसानियत का बहाल होना इस कायनात की सबसे बड़ी पैदावार है। बहुत मशहूर किस्सा लिखा है किताबों में, एक मरतबा एक तोता ने एक तोती से शादी की, और शादी तो सबकी होती है, होनी चाहिए। तो किताब में भी ये किस्सा लिखा है कि तोता और तोती की शादी हुई, तो वो दोनों चले तफरीह को, आजकल की जबान में हनीमून मनाने के लिए। याद रखो, जब इंसानियत तबाह होती है, इंसानियत का खमीर खराब हो जाता है, जमीर खराब हो जाए, और इंसानियत की जिंदगी से, इंसान की जिंदगी से इंसानियत खत्म होती है, तो फिर खुशी के नाम पर ये हजारों गम के सौदे खरीदता है। जो लोग खुशियों में गुनाह करते हैं, उस खुशी के पीछे, जिसके पीछे गुनाह हो,
वो शहर का कड़वा घोट पीते हैं। जिस खुशी के पीछे गुनाह हो वो खुशी नहीं है, वो हमेशा का न खत्म होने वाला गम है। जिस खुशी के पीछे अल्लाह के हुक्म की नाफरमानी हो, जिस खुशी के पीछे शराब खरी हो, जिस खुशी के पीछे बदबख्ती हो, जिस खुशी के पीछे बेहयाई हो, जिस खुशी के पीछे अल्लाह के कवानीन का तोड़ना हो, वो खुशी नहीं है, वो सख्त तरीन हमेशा का न खत्म होने वाला गम है, हमेशा का न खत्म होने वाला जमहरीरा का घोट है। काश के इंसान समझ ले, काश के हम और आप समझ ले, ये कायनात आजाद नहीं है। जैसे सूरज अल्लाह के हुक्म और कानून की बिना पे चल रहा है, सूरज जब गुरूब होता है तो अर्श रहमान के नीचे सजदा करता है। अफसोस है कि सूरज अपने रब का सजदा नहीं भूला, सूरज अपने रब के सजदे को नहीं भूला। उस सूरज की छांव में रहने वाला इंसान अपने रब के रहमान के सजदे को भूल गया। सूरज जब तुलू होता है उससे पहले सजदा करता है, गुरूब होता है तो दूसरे सजदे में तुलू होने के लिए सजदा करता है, रहमान के हुजूर और इजाजत मांगता है, मेरे अल्लाह मुझे हुक्म फरमाए तो मैं तुलू। इंसान भूल गया, इंसान भूल गया जिन दिलों में ईमान का नूर है, अल्लाह मुझे तुमको ईमान का नूर अता फरमाए। जिन आंखों में अल्लाह ने ईमान का नूर अता फरमाया, अल्लाह मुझे और आपको पूरी उम्मत मुस्लिम को आंखों में ईमान का नूर अता फरमाए। वो सूरज के नूर में रोशनी में ईमान के नूर से देखते हैं। सूरज अपने रहमान के सजदे को नहीं बुला, ये इंसान अब्दुल रहमान के रब रहमान के सजदे को भूल गया। ये तो अल्लाह पाक का निजाम है, रब करीम रहमान और रहीम ने इस दुनिया में निजाम बनाया है कि दुनिया की जाहिर चीजें अल्लाह पाक सुब्हान तआला ने सबके लिए रखी है। और अगर खुदा का कानून अल्लाह मौलाना इल्लल्लाह, अगर अल्लाह का कानून दुनिया में ये ना होता और अल्लाह सख्त गरीब और गजब के गुस्से में आकर अल्लाह खैर और हिफाजत फरमाए, सख्त गजब और गुस्से में आकर खुदा बचाए, फकर का हुक्म फरमा दे, तो यही सूरज सारे नाफरमानों के खिलाफ शोले बरसा देगा, शोले बरसा देगा। यही सूरज सारे नाफरमानों के खिलाफ गोले गिरा देगा और फिर वो दुनिया की कोई ताकत उसका मुकाबला नहीं कर सकती। अल्लाह के कानून है, अल्लाह का लश्कर अच्छा खासा बेशुमार बेहद है, वलिल्लाहि जुनूदुस समावाति वल अर्द, अल्लाह के लश्कर इनमें छुपे हुए हैं। अल्लाह ने अपने लश्कर को जमीन की तह में छुपाया है, हवाओं की लहरों में छुपाया है, समंदर की मोहरों में छुपाया है, आसमान के ऊपर छुपाया है। और उनका इल्म है रब खैर रहीम का, एक वक्त चांद से का फरमा देना फरमानों को खताओं से तौबा करने के लिए, जब आखिरी हद होती है खता गुनाह की नाफरमानी की, तो खुदा सख्त गुस्से में आकर इबादत के लिए तौबा का दरवाजा खोलने के लिए, इंसान खताकारों को हिदायत का तोहफा अदा करने के लिए खुदा अपने लश्कर में से किसी एक खास एक लश्कर को टाइट करते हैं। फिर उस वक्त खुदा का निजाम कुदरत समझ में आता है, फिर इंसान अपनी खुदिया को अपनी बेबसी देख लेता है। इस जमीन पर चलने वाला सबसे बड़ा जालिम इंसान वो है जो अल्लाह को भुला बैठा है, अल्लाह को भुला बैठा है। ये जालिम अगर अपनी आंख को देखे तो अल्लाह याद आएंगे। ये इंसान फालतू नहीं है, इंसान मुफ्त में नहीं आ गया। अगर जालिम तेरी कोई चीज मुफ्त में नहीं आती, तू दो पैसा कमा के लाता है तो अपने बेटे पर दादागिरी करके याद करता है कि मैं किए हैं, तेरी मजाल कैसे हुई मेरे हुक्म के खिलाफ तूने इस्तेमाल किया। ऐ जालिम, तू अपना हक अपने बेटे में जमा था है, तू अपने खादिम में नौकर पे जमा था है, तू 100 रुपए अगर किसी खादिम को दे और मार्केट से कोई खरीद कर लाने के लिए चीज लाने के लिए
जरा सोच ले कि तू 100 रुपए भी मुफ्त में नहीं कहता कि मैंने मुफ्त में लिया, तू कैसे भूल गया कि तू मुफ्त में आ गया। अल्लाह कहते अल्लाह ने एहसान किया, आंखें अदा फरमाई, अल्लाह ने कर्म किया, मां बाप
है तो कुफर की थच्ची उड़ा देता है, शिर्क की पंखी उड़ा देता है। क्योंकि अल्लाह सुब्हानहू की पाक जात नहीं चाहती कि अल्लाह के बंदे अल्लाह के अलावा किसी गैर की तरफ जाए। अल्लाह की शफकत ही नहीं चाहती, अल्लाह की शफकत ही नहीं चाहती। कोई दुनिया के अंदर कोई बाप अपने बेटे को नहीं चाहता, कोई माँ अपने बेटे को नहीं चाहती कि वो किसी दूसरे की तरफ जाए। अल्लाह सुब्हानहू की का रिश्ता बंदों से माँ बेटे का मामला नहीं है। अल्लाह हमारे मालिक है, खालिक है, रब है, वो इस तरह के रिश्तों से अल्लाह बेनियाज है। अल्लाह हमारे करीब है, वो तो हमारे रब है। एक माँ अपने बेटे से जितनी शफकत नहीं करती, 10 गुना ज्यादा अल्लाह सुब्हानहू अपने बंदे से रहमत और शफकत का मामला करवाते हैं। उस इंसान से बड़ा पापी कोई नहीं जो इस दुनिया में सबको तो मनाने की फिक्र करे लेकिन अपने प्यारे मौला अल्लाह को मनाने की फिक्र न करे। इससे बड़ा पाप और जुल्म नहीं। तो मेरे भाई हो, मेरे बुजुर्ग दोस्तों, ये इंसान आजाद नहीं है। ना मैं आजाद हूं, ना आप आजाद हैं, और ना कोई इंसान आजाद है। अल्लाह ने सबको एक मोहलत के लिए भेजा है। ये दुनिया इम्तिहान की जगह है, ये दुनिया इम्तिहान की जगह है। हर लाइन में इम्तिहान है और इम्तिहान इनाम के लिए है। क्योंकि असल इनाम अल्लाह की रजा है, अल्लाह की खुशी है। और इस रजा खुशी की जगह जन्नत है। असल इनाम अल्लाह की खुशी की रजा है और रजा खुशी की जगह जन्नत है। वो जन्नत मिलने वाली है और वो जन्नत इनाम है। और इनाम से पहले इम्तिहान होता है। आप देखते हैं किसी को भी कोई गिफ्ट दिया जाता है तो गिफ्ट से पहले आजमाइश होती नहीं होती। और ये जो खेल कूद की लाइन में क्रिकेट की दुनिया में वर्ल्ड कप होता है और पता नहीं कौन सा कप होता है, हजारों बारह नाम होता है, नहीं देखा आपने? तो वहां इनाम होता है कप जीतने का। अगर ऐसी मुफ्त मिल जाएगा क्या? अरे मुफ्त मिल रहा है, उसके लिए कितनी मेहनत करनी पड़ती है। टीमें रात दिन एक करती है, मुकाबला करती है और कई मरतबा खेलने के बाद अगर किस्मत में है तो वो कब जीतती है, वो इनाम है। अगर इनाम से पहले कितना इम्तिहान है। हर इनाम के पीछे इम्तिहान छुपा हुआ होता है। आप कहीं भी किसी नौकरी के लिए जाते हैं तो इंटरव्यू होता है कि नहीं होता? अरे होता है कि नहीं होता? बोलो भाई, कोई ऐसी कंपनी देखी आपने कि बगैर इंटरव्यू के आपकी भर्ती कर ले? कोई है ऐसा? हो ही नहीं सकता। ये जानता है कि मकाम से पहले काम है, काम के बाद इनाम है और काम ही का दूसरा नाम इम्तिहान है। पहले ड्यूटी है, बाद में मजदूरी है। पहले मेहनत है, बाद में नतीजा है। पहले कुर्बानी है, बाद में मेहरबानी है। हर चीज से पहले कुर्बानी है। कुर्बानी छुपी होती है, नतीजा खुला होता है। ये आप देखें, एक चीज सामने है ना, ये माइक है ना, इसका काम आवाज पहुंचाना है। एक चीज सामने है लेकिन ये तैयार होकर सामने आ गई। अब इस माइक के पीछे जो मेहनत है, ये कंपनी में कैसे बनाई गई, ये यहां ऐसे चार्टर कैसे फिट की गई और ये पूरी मशीन यू कैसे बनाई गई, वो कंपनी हमारे आपके सामने नहीं है। वो मजदूरों की मेहनत हमारे आपके सामने नहीं है। वो सब छुपी है, इसके पीछे की मेहनत छुपी है। मेहनत का नतीजा सामने है। जिस कुर्सी पर मैं बैठा हूं, ये कुर्सी नतीजा है, पर इस कुर्सी के पीछे की जो मेहनत है वो छुपी हुई है। इंसान भूल गया, अपने बारे में इंसाफ करता है पर शरीयत और दीन की बात जब आती है तो धोखा भगे ही जाता है। इसी तरह अल्लाह ताला ने असली इनाम की जगह जन्नत बनाई है और जन्नत में असली इनाम अल्लाह की रजा है, खुशनुदी है। वो खूबसूरत जगह है। ये दुनिया कैदी कर रहे है, ये दुनिया धोखा है, ये दुनिया धोखा है, ये दुनिया धोखा है। क्योंकि बनाने वाला खुद कह रहा है वमल हयात दुनिया इल्ला मता की जिंदगी वक्ती धोखे का सामान है, धोखे का सामान है। इस दुनिया के पर्दे में
इसके पीछे असल दो जिंदगी है आखिरत की है जिसकी स्टार्टिंग मौत से होती है। असल जिंदगी आखिरत की है, वहां की चीजें असली है, वहां का पानी असली है, वहां के फल असली है, वहां का घर खूबसूरत असली है, वहां की खुशियां असली है। वो जन्नत एक जगह है जो अल्लाह ने बहुत पहले बना रखी है। अल्लाह कहते हैं वो सारे उसके मोबाइल पर स्क्रीन, मोबाइल के उस पर्दे पर, उसके ऊपर
उसके ईमान और तक्वे का सोना हो रहा है। अगर देखते ही उसी वक्त अल्लाह का खौफ खा के कहता अस्तग़फिरुल्लाह, खुदा क्यों बना, खुदा क्यों बना, माज़ अल्लाह ये खबीस तस्वीर नहीं देखूंगा, डिलीट करता है, वहां ये फहाशी के नक्शे तोड़ता है और अल्लाह सुब्हान व तआला की हदीस में वली लिखा जाता है, वली लिखा जाता है। ये इंसान है, पहले बड़े कहते थे
شخصيه هذا الشيخ خالد خاجلان فاتحين امام رباني خالد مرتين تشتي رحمه الله عليه उनकी मदार है वो यहां है तो अंग्रेज पूछता है वो जिंदा है या मुर्दा है तो कहना मैंने मुर्दा है उन्होंने कहा मुर्दा है तो कब्र के अंदर है तो अंग्रेज क्या कहता है तो वो कितना पावरफुल इंसान है कि मरने के बाद भी दिनों पर कुलों पर उसकी हुकूमत इतनी जबरदस्त है कि जिंदा होना तो क्या होना याद कर रहे हैं क्यों याद कर रहे हैं अल्लाह का महबूब बंदा अल्लाह का वली मकबूल महबूब होता है और जो खुदा का महबूब होता है वो कायनात में महबूब होता है खुदा का मकबूल महबूब बंदा खाली खाली ऐसे नहीं रहता खुदा के महबूब बंदे के साथ कायनात की जर्रा जर्रा महबूत करती है कायनात के जरा जरा महबूत करती है कायनात उस पर निशावर होती है क्यों उसने अपने अल्लाह को खुश किया और रब्बी करीम जल्ल शानहू के दरबार में उसने मकबूलियत महबूबियत हासिल कर ली फिर खुदा का महबूब बंदा खुदा का वली खुदा का महबूब चहीदा वली इस दुनिया में खास इज्जत के साथ रहता है एक वक्त था कि ये पूरी उम्मत यानी हम मुसलमान अल्लाह के महबूब वली हुआ करते थे हमारा जवान भी अल्लाह का महबूब वली बूढ़ा भी अल्लाह का महबूब वली बच्चा भी अल्लाह का महबूब वली अमीर भी खुदा का महबूब वली गरीब भी खुदा का महबूब वली टोटल उम्मत अल्लाह की महबूब थी आज का हाल यह है कि मेरे पास इस तबाही के बयान के लिए अपने खून की दास्तान सुनाने के लिए अल्फाज भी नहीं है पर यह मजलिस इसलिए कायम की जाती है कि इस मजलिस को हम मजलिस तौबा बनाएं मजलिस इस्तिग़फ़ार बनाएं खुदा से बख्श और मग़फ़रत की मजलिस बनाएं और इस मजलिस से जब उठें तो अल्लाह का महबूब वली बनने का तोहफा लेकर चले अल्लाह का महबूब वली बनने के लिए कोई बड़ी मेहनत नहीं करनी है आपको गाड़ी वाला बनना है तो बहुत मेहनत करनी पड़ेगी मकान वाला बनना है तो बहुत मेहनत करनी पड़ेगी माल वाला बनना है तो पता नहीं कितनी मेहनत करनी पड़ेगी कोठी वाला बनना है तो पता नहीं कितनी मेहनत करनी पड़ेगी बाग वाला बनना है तो खबर नहीं कितने जतन करने पड़ेंगे कुछ वाला कोई कुछ वाला बनना है पता नहीं कितनी मेहनत करनी पड़ेगी लेकिन अगर हम और कोई भी इंसान अल्लाह का महबूब वही बनना चाहे तो उसके लिए कोई मेहनत नहीं सिर्फ एक आसान सी मेहनत है क्या सच्ची पक्की इस्तिग़फ़ार के साथ तौबा कर ले सबूला दुबले तौबा कर ले गुनाह छोड़ दे अल्लाह का हुक्म पे चले बस अल्लाह का वही बन जैसे तौबा किया वैसे अल्लाह का वही बना जैसे तौबा किया ऐसे अल्लाह का वली बना इसलिए मेरे भाइयों सारी तमन्नाएं दिल से हमारा निकालो और आज से अपने दिल में सिर्फ अपने मालिक की अल्लाह की मेहरबान बैठाओ और दिल के उम्मीद और हौसले को अल्लाह के कुर्ब और ताल्लुक के साथ जोड़ो तो हम अल्लाह का महबूब मकबूल खुदा बना ले अल्लाह खुदा बना ले खुदा का खास महबूब वली बन के हम जिंदा गुजारे जिंदगी गुजारे बोलो इंशाल्लाह कैसे कैसे लोग बने कैसे कैसे लोग वाली बने विलायत का सौदा बड़ा कीमती है और ये असली नाम है अल्लाह फरमाते हैं जमीन पर अल्लाह की रहमत का जरिया है अल्लाह की रहमत और बरकत का जरिया है इस कायनात का सबसे खराब और गम
नहीं, खून का गम मनाने का दिन होगा जिस दिन इस कायनात से इस्लाम रुखसत होगा। जिस दिन इस कायनात से इस्लाम रुखसत होगा, जिस दिन इस कायनात से मुसलमान खत्म होगा, याद रखो वो दिन इस कायनात का सबसे आखिरी भस्म होने वाला दिन। ये कायनात बाकी है इस्लाम की वजह से। अगर इस्लाम ना हो तो सूरज की रोशनी नहीं रहेगी। आपने नहीं सुना क्या हदीस पाक में आता है कि जब क़यामत की बड़ी बड़ी निशानी आएंगी, अल्लाह आफियत से फरमाए, उससे पहले मुझे आपको दिल की गहराई से इखलास वाली सच्ची तौबा सुब्हानल्लाह रब्बी व तौबले अल्लाह तौबा नसीब फरमाए। इंसान सोए रहेगा बड़ी निशानियों में से, और याद रखो क़यामत की निशानियों का ज़ुहूर शुरू हो चुका है, इसलिए अब ताख़ीर नहीं करना चाहिए ना मुझको ना आपको, बल खतरनाक शिकले ये कायनात की रस्सी किसी और के कब्जे में, हालात आते नहीं हालात भेजे जाते, और हालात का भेजने वाला कोई पावरफुल ज़ात अली जो हमारे रब है अल्लाह है, उन्हीं के कब्जे में सारे हालात हैं। जब कौमों का माल की लाइन से जुल्म और तुग़यानी बढ़ी तो खुदा ने उनको समझाने के लिए उस सदी में नबी भेजा, कौम आद, कौम समूद, कौम नूह, कौम लूत, जब अपने दौलत के नशे में खुदा को भूली, अपने अपने जिस्म के नशे में खुदा को भूली, ताकत के नशे में खुदा को भूली, तो अल्लाह ने हजरत हूद अलैहिस्सलाम को भेजा, सालेह अलैहिस्सलाम को भेजा, लूत अलैहिस्सलाम को भेजा, शुएब अलैहिस्सलाम को भेजा। ये सब एक नक्शा है, कुरान एक रील दिखाता है साबित कौमों के हालात का और उनमें अल्लाह के कानून का। जब उस लाइन से तबाही आई, खुदा ने माल अदा किया और खुदा ने माल बख्शा, उसमें खुदा को भूल गया, उस बैंक को याद रखता है जहां उसका माल महफूज रहता है, लेकिन वो जिस बागजात ने माल अदा किया उसे भूल जाता है। बाग है अकड़ के चल रहा है, खुदा ने बाग अदा किया लेकिन बाग में जाकर दिल की बाग गैर के हवाले किया, खुदा को भूल बैठा तो उसका बाग खलास हो गया। अल्लाह ने दो बाग बागवानों को किस सुनाया है, सूरह काफ में, सूरह काफ में माल के नशे में एक बाग वाला जिसके फल थे वो सब था, नशे में आकर कहता अनाथ हूं मैं, कमा लूं वो आज दो नफरा, मैं तो तेरे से माल में भी ज्यादा हूं और मेरी टीम भी तुमसे ज्यादा है। वो धोखे में था, भूल गया अल्लाह को। दूसरा साथी कहता है अरे या कफर तभी लगे खला का कभी तो राम सुम मिनो फतिन सुम सौगा का रजुला, इंसान जुल्म इंसान और खुदा को भूल जाए, क्या तुम भूल गए उस बागदाद को जिसने तुमको रूचे से पैदा करवाया, फिर तुमको सुडोल जिस्म अदा किया, अगर अल्लाह हाथ न देते तो कौन माई का लाले हाथ न देते। जो खुदा का इनकार करता खुदा ना हाजता बाद अल्लाह, उस जालिम से पूछो कि आखिर तुम्हारी कहां से आई है। मेरे भाई खुदा की ताकत को पहचानने वाले ये कौन है, ये मुस्लिम है, ये उम्मत है मुस्लिम है, मेरा तुम्हारा काम है कि मैं पहले खुद आप पहले खुद अपने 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 अल्लाह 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 रब खैर अमीन को जानो पहचानो खुद मानो उनसे कभी तालु पैदा करो, फिर कायनात के इस पूरे खित्ते में फैल कर अल्लाह की कुदरत का तारुफ करा कर भटके हुए इंसानों को रब करीम की चौपट पे लाए। ये मेरा तुम्हारा काम है, बोलो करोगे भाई इंशाअल्लाह किया है। तो उसने समझाया कि तू अल्लाह को भूल गया, क्यों ये तूने माशाअल्लाह ला कुव्वता इल्ला बिल्लाह कहा। अल्लाह फरमाते जिस किसी शख्स को कोई भी नेमत मिली, खा जाहिर की नेमत या बातिन की नेमत, खूब अच्छा मकान,
खूब अच्छी दुकान, खूब अच्छी औलाद, अच्छी खुशी का सामान, अल्हम्दुलिल्लाह ईमान, अमल साले, तक्वा, इल्म, अमल की तरक्की, जो भी नेमत मिली, और उस पर उसने माशाल्लाह ला कुव्वते इल्ला बिल्लाह कह दिया तो नेमत ज़वाल से महफूज हो जाती है। इसलिए माशाल्लाह ला कुव्वते इल्ला बिल्लाह बोलने की आदत डालो, बोलने की आदत डालो। जब कोई खुशी की चीज मिले, किसी भाई के पास अच्छी चीज देखो माशाल्लाह बहुत उमदा है, माशाल्लाह बहुत अच्छा है, और फिर अल्हम्दुलिल्लाह को उसने कहा, उसको समझाया, तो वो नाफरमान माल के नशे में चलने वाला खुदा को बोल गया, कहता रही तुम मेरी खुद अपनी की मेहनत की कमाई है, ये फिरौनी जवाब है, ये नमरूदी जवाब है, ये कानूनी जवाब है, जो कहे मैंने कमाया है। अल्लाह फिर पकड़ते हैं, अल्लाह फिर पकड़ते हैं। इसलिए मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्ग दोस्तों, इस वक्त की सदी में मेरा आपका काम है, उम्मत मुस्लिमा जहाँ रहती है एक पहचान से रहती है। क्यों? कि जैसा मैंने शुरू में अर्ज किया कि जब इंसानियत खत्म होती है तो सारा मामला खराब होता है, इंसानियत खत्म होती है तो जुल्म आता है, और जहां जुल्म आता है वहां की पकड़ आती है। इस पर मैंने किस्सा शुरू किया था तोते और तोती का, कि दोनों चले थे खुशी मनाने, पर खुशी की लहर में हम भी पता नहीं किधर चले गए, खुशी की लहर में हम भी पता नहीं किधर चले गए। बहुतों के दिल में आ रहा होगा जो वो किस्सा, तो वो मैं अर्ज कर रहा हूं कि वो तोता अपनी तोती जो उसकी हमारी जबान में बीवी थी उसको लेकर चला हनीमून मनाने के लिए। इस हनीमून पर बात आई, हमारा हनीमून इंशाल्लाह जन्नत में बनेगा, हमारी जगह वो है, जन्नत है, दुनिया नहीं है, दुनिया हनीमून मनाने की जगह है ही नहीं। अभी जिसके लिए मौत हो मां वो हारे खड़ी है, वो कायम हनीमून मनाए, जिसके सामने अभी मलकुल मौत अलैहिस्सलाम आने वाले हैं उसका कायम हनीमून। अरे जालिम तू भूल गया मौत के पंजे से कोई बच नहीं सकता, इसलिए मेरे भाई लोग गुनाह छोड़ो, मैं भी तुम भी, इस मजलिस से उठने से पहले तमाम गुनाहों के तर्क का इरादा पक्का कर लो, और ये ख्याल कर लो कि इंशाल्लाह जान खत्म हो जाएगी सकुलर भी तो मिले, लेकिन अब खता नहीं करेंगे। फिर मैं अल्लाह की रहमत भरोसा करके कह रहा हूं इंशाल्लाह आप विलायत का मोहब्बत का टेस्ट देखेंगे, इतनी पुरकैद जिंदगी होगी ना कि बयान से बाहर है। तौबा का पानी गुनाहों के धब्बे को धोने के लिए है, धोगे भाई? वो चला एक जंगल में जाके दोनों रात को रुके, तो जंगल बिल्कुल वीरान था, दरख्त के पत्ते खलास, फल नदारत, एकदम चटियल जंगल था, और गर्मी का मौसम, वैसे ही सब धूप, रात में लू चले, तो दोनों जब बैठे ना तो आप आपस में बात कर रहे हैं। क्या बात कर रहे हैं? ये कह रहे हैं कि देखो ना कितना वीरान जंगल है, और उस जंगल में जो वीरान था ना कोई और परिंदा नहीं था सिवाय उल्लू के, टहनियों पर उल्लू बैठे थे, उल्लू उड़ रहे थे, उसमें ये दोनों पहुंचे थे, उनमें ये दोनों पहुंचे थे, तो उसकी बीवी जो तोती थी कह रही देखो ना कितना वीरान जंगल है, और उसकी हां भर रहा है कौन, उसका शौहर तोता, क्या? तो तोता क्या कहता है, तुम्हें मालूम कि ये क्यों वीरान हुआ? देखो ना ये उल्लुओं की नुसरत है, ये जितने उल्लू है ना ये उल्लुओं की नुसरत है, ये उल्लू की नुसरत की वजह से जंगल वीरान हो गया। अभी आपस में बातें कर रहे हैं, रात खत्म होती है, दिल का उजाला आता है, दिन के उजाले होते ही बूढ़ा उल्लू आया और उसके साथ और दोनों आके उस तोता तोती के बीच में बैठे,
और कुछ उल्लू आए और सबने उस तोते पे हमला किया। कहते नालायक कहीं के तू हमारी नगरी में क्यों आया, और आया क्यों आया, ये हमारी नगरी में रहने वाली तोती को तू कहां ले जा रहा है। वो उल्लू बुरा दावा कर रहा है कि ये तोती तेरी बीवी नहीं मेरी बीवी है, ये तुम्हारी बीवी नहीं मेरी बीवी है, तो मेरी नगरी की है, तू कहां से आ गया। अल्लाह वो कह रहा है साहब क्या बात कर रहा, ये मेरी मनकुआ में भी है हलाल में भी है, मैं इसको लेकर आ रहा हूं, मैं हनीमून बनाने निकला हूं, तुम कहां से दावा कर रहे हो। अरे तुम्हारा दिमाग खराब है, हमारी नगरी में तू आ गया और वो तोती भी ले गया, बड़ा झूठा दावा भी कर रहा है। सख्त उसके खिलाफ एक मुबाहसा शुरू हो गया, तकरार शुरू हो गई, आखिर नौबत पहुंची कि चल खलास कादरी यह मुकदमा जाएगा। केस दायर किया, मुकदमा दायर किया, उस नगरी में जो कादरी था वो भी उल्लू था, वो भी उल्लू था, उसके यहां उस तोते ने अपना मुकदमा दायर किया कि जहां अपना था भी मेरी बीवी है और ये साफ करेगी हमारे हमारी नगरी की है। और वो कह रहा उल्लू दलल्ले से साहब देखो तो सही, चोरी भी कर रहा है, सीना चोरी भी कर रहा है, एक तो हमारी नगरी में खाम खा आया और प्लस हमारी नगरी के तोती को उठा कर ले जा रहा है, कोई वक्त और कह रहा मेरी नहीं है। आखिर ना आज तक इस नगरी में कोई खारिज से कोई तोता आया ही नहीं, कब वक्त ये कैसा है। वो खाम खा को दलीलें दी, उसने दलील सुन ली, उसके बाद अब ऑर्डर दे रहा है कि तोता झूठ बोलता है, ये तोती इस उल्लू की एलिटी भी है, लिहाजा इसको हवाले किए। उल्लू की नगरी में बसने वाला काजी भी उल्लू, उल्लू की नगरी में बसने वाला फौजी भी उल्लू, उल्लू की नगरी में बसने वाला मामिन भी उल्लू। अब वो वहां से लिया, वो बूढ़ा उल्लू उस तोती को अपने साथ लेता है और चलता है। तोता गर्दन झुकाता है, अपनी किस्मत पे गम करता है कि न खाम खा हनीमून मनाने के ख्याल से अपनी नगरी से खारिज लाते और ये खराब दिन देखने को मिला। वहां से तुम्हारे हो गए थोड़ी दूर गए, अब वो गम सदा सुनता वो तोता है कहीं पे गम खाए बैठा है, अब आप सोचिए कि क्या उसका होगा। इतने में वो उल्लू खर्च से आता है, खारिज में ना अलग चले गए ना, मामला खत्म हो गया। तो वो उल्लू जो बुरा था वो खुद आता है और अपने साथ तोती को लेके आता है। हमें सही समझ देता तबले बड़ी गलत की बात है, अल्लाह में समझ लेने की तोफीक अता फरमाए। अल्लाह रबी आगे कहता साहब क्यों गम जदा, खैरियत पूछता है कैसी खैरियत, तो और गम ताजा हो जाता है। पता चला आपको वो सब गम जदा है, कहता साहब खाम खा मेरे गम पे नमक मत छिड़को ऐसी, तो वो भी कहता साहब मैं आपके खिलाफ मुकदमा दायर किया, ये मेरी खता थी, ये मेरी खास गलती थी, मैं अपनी खता गलती से नादिम हूं, मैं सही कहता हूं और आप भी खुद जानते हैं कि खुद सही बात यह है कि ये सौजा आपकी है मेरी नहीं है, ये तोती आपकी भी नहीं है, मैं तो खिलाफ बात किया झूठ बोला, आपको भी खबर और मैं भी एक खबर देने आ पाया और मैं आपके गम के आंसू पूछने आया, लीजिए खुशखबरी, खुशी हो जाए, खुशी कबूल कीजिए, आप खुश हो जाइए, यह आपकी खुद की खुशियों का सामान आपकी बीवी है, ये तोती आपकी खिदमत में हवाले है, यह आपकी खिदमत में आपकी खुशी का सामान पेश है, मैं आपकी इस तोती को लेके क्या करूंगा साहब, मगर मैं आपको यह बताने के लिए आया हूं। ख्याल रखिए कि जंगल का खराबात का मंदिर वीराने का मंदिर उल्लुओं की वजह से नहीं आता है, जंगल का इंसाफ के उठने से होता है।
कि वीरानी उस वक्त आती है जब जुल्म होता है, वीरानी उस वक्त आती है जब अदालत से कचहरी से इंसाफ हो जाता है। मेरे करने से और उल्लू के होने से नहीं होता। उल्लू ने गलत फैसला किया था, उस गलत फैसले की नुसरत पर ये जुल्म पर मरीज की नुसरत से वीरानी आती है। ये आपके उस तबसरे का मेरा जवाब था, मुझे ये बताना था। लीजिए अपनी बीवी को आप लेकर चले। किस्सा लिखने वाला लिखता है, उसके बाद इस पर हाशिया चलाता है, कहता है कि यही हाल था इस्लाम से पहले इंसानियत का, कि इंसानियत खत्म हो गई थी, इस्लाम के अहकाम पे अमल नहीं था, वो सब कुछ था पर इंसानियत नहीं थी। तो फिर हर तरफ खुखारियत का मंदिर था, खुरीजी का मंदिर था। सलाम हो उस जाते पाक खैरुल बरिया पर, अल्लाह की लाखों रहमत दुरूद का कि हजारों बारिश हो सैयदना फखरे आलम नबी और रहमत रहमते आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात आली पर, कि आप तशरीफ लाए इंसानियत बहाल हुई, आप तशरीफ लाए इज्जतें बहाल हुई, आप तशरीफ लाए खुशियों का तोहफा मिला, उजड़े हुए घर खुदा के फजल से बचे, खुखारियत खत्म हुई, जो बच्ची बाप की शफ़क़त और मोहब्बत से तरस रही थी वो बच्ची बाप की निभाई से फखर बनी, जिस बच्ची को लोग आर समझते थे जिंदा दफन करते थे, वक्त आया सैयदुर रहमत नबीउर रहमत की तालीम और बरकत से अल्लाह की शफ़क़त और रहमत के नगमे गाए गए और रहमत के झूले चले, तो वही बच्ची फखर का दरिया बनी, फखर का दरिया बनी, बख्शिश का दरिया बनी। आप सैयदना आका फखरे आलम फरमाते हैं कि बेटी खुदा की रहमत का खुसूसी तोहफा है, बेटी खुदा की रहमत का खुसूसी दरिया है, बख्शिश का दरिया है। तो औरतों का मकाम बहाल हुआ, गरीबों का मकाम बहाल हुआ, इज्जतों के तोहफे मिले, ये नक्शे थे, इंसानियत जिंदा हो गई। आज की इस मजलिस में अल्लाह माफ फरमाए सफरुल्ला, मैं आप गुनाहों से तौबा करो, और मैं आपसे ये कहना चाहता हूं मेरे भाइयों कि वही जमाना फिर लौट के आया है। आज इंसानियत को सबसे ज्यादा जरूरत इस्लाम के हुक्म की है, इस्लाम की तालीम की है, अदल की है, तकवे की है, खशियत की है, आंखों के हया की है, जबान के तकवे की है, खलवत के तन्हाई में अल्लाह के ध्यान की है, ईमान की है। ये तोहफा इस कायनात में कोई नहीं तकसीम कर सकता, सिर्फ मुझे और आपको और इस उम्मत को अल्लाह ने मकाम अता फरमाया है कि मेरे भाइयों इस जमीन पर सच्चा मुसलमान बन के, पक्का मुसलमान बन के, अल्लाह का महबूब वली बन के, अल्लाह के महबूब सैयदना फखरे आलम खैरुल बरिया मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हकीकी गमगुसार उम्मती बन के अब दिखा दो कि जहां मुसलमान होता है वहां खुदा की बख्शिश आती है, रहमत आती है, बरकत आती है। मुसलमान के होते हुए अल्लाह का आदाब नहीं आता, मुसलमान के होते हुए मौसम की बारिश नहीं होती, मुसलमान के होते हुए आजाद के कोले नहीं आते। ये मेरा भी काम है, ये तुम्हारा भी काम है, ये अमीरों का काम है, गरीबों का काम है, मुलाजिमों का काम है, मां बहनों का काम है, जहां तक आवाज जा रही है वहां तक के तमाम करना पड़ने वाले मुसलमान भाइयों और बहनों के दिल पर दस्तक दे रहा हूं इस माइक के हवाले से, इस अल्फाज के हवाले से, दिल के दरवाजे को मैं खटखटा रहा हूं कि अल्लाह के वास्ते इस्तिग़फ़ार करो, तौबा करो, अस्तग़फ़िरुल्लाह रब्बी, अस्तग़फ़िरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़न्बिन व अतूब इलैह, और भाग कर आओ खुदा की तरफ, छोड़ो खताओं को, गुनाहों को, खुदा के खौफ से छोड़ो और लपक कर आओ अल्लाह की तरफ। अल्लाह कहते फ़िरू इलल्लाह, भाग कर आओ अल्लाह की तरफ, भाग कर आओ अल्लाह की तरफ, गुनाह न करो। माए बहने अपने को तकवे की चादर में रखो, हया की चादर में रखो, अल्लाह की खशियत में रखो। अगर तुम्हारा आयशा नाम है तो अम्मी जान आयशा का नमूना पेश करके दिखाओ। अगर तुम्हारा नाम खदीजा है, तुम्हारा नाम फातिमा है, तुम्हारा नाम ज़ैनब है, तुम्हारा नाम रुकैया है, तुम्हारा
मुसलमान का है तो काम भी मुसलमान का करके दिखा दो, वरना आज की रात में नोट कर लियो, वरना आज की रात में नोट कर लो, वरना आज की रात में सफरुल्ला नोट कर लो, सारे लोग नोट कर लो, मैं भी नोट कर लो, आप भी नोट कर लो कि इस्लाम सबका है, इस्लाम सबका है, इस्लाम सबका है। जैसे सूरज की रोशनी सबके लिए, चांद की रोशनी सबके लिए, समंदर का पानी सबके लिए, हवाओं की ठंडक सबके लिए, मौसम का फल सबके लिए, मछलियों को अल्लाह ने पैदा किया सबके लिए, अल्लाह सुब्हान तआला ने जैसे जिंदगी की सांस सबको अता फरमाई, उससे हजार गुना ज्यादा अल्लाह सुब्हान तआला ने इस्लाम सबके लिए बनाया है। और ये वक्त आएगा, ये वक्त आएगा, कायनात में देखेंगे, आसमान अभी बंदर देखेगा, सूरज अभी बंदर देखेगा, चांद अभी बंदर देखेगा, आसमान की आंखें इंतजार कर रहे, सूरज की किरणें इंतजार कर रहे, चांद की किरणें इंतजार कर रही, हवाओं की लहरें इंतजार कर रही, समंदर की मौजें इंतजार कर रही, कायनात की सारी चीजें इंतजार कर रही। शेर बोलता है तो उसका इंतजार है, चीता बोलता है तो वो भी इंतजार कर रहा है, इस कायनात के जर्रे जर्रे को इंतजार है। और वो घड़ी आएगी, वो बहुत जल्द आएगी, आएगी, उसकी शक्लें शुरू हो चुकी है। वो घड़ी कौन सी होगी, जबकि मशरिक के कोने से लेके मग़रिब के आखिरी कोने तक, उत्तर से लेके दक्षिण तक, कायनात के खित्ते खित्ते में सिर्फ ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम होगा। ये होगा, ये होगा, ये होगा। इसलिए उससे पहले मुझको तुमको खड़ा होना है। गुनाह छोड़ दो भाइयों, गुनाह छोड़ दो मुसलमान भाइयों, गुनाह छोड़ दो मुसलमान ना बहनो, वरना वो वक्त आएगा कि फिर छटाई होगी, फिर छटाई होगी। वो कौमें आ रही है, वो कौमें आ रही है। जैसे सूरत पर सबका हक है, इसी तरह इस्लाम पर सबका हक है। मेरा तुम्हारा सख्त जुल्म हुआ है कि हमने खुद इस्लाम से खुद को दूर रखा, इस्लाम का टोटल नफा न हमने हासिल किया और न इस्लाम का दरवाजा अपने भाइयों के लिए खोला। लोग तैयार हैं, मैं कहता हूं अक्सर और यहां भी कहता हूं कि कल की सीता जब आयत की आयशा बनेगी और वो आने वाला है, उस वक्त वो उसको पेश करेगी, कहे मुस्लिम खवातीन हम तो गैर थे लेकिन तू आयशा होकर के पर्दा क्यों बंदी थी। वो आएगी उस वक्त का जो आज का, वो आज कल का, आज का कुछ भी है वो कल का अब्दुल्ला बनने वाला है, अब्दुल रहमान बनने वाला है, मोहम्मद बनने वाला है, मोहल्ला मोहम्मद बनने वाला है। वो जब आएगा तो वो हमसे तुमसे कहेगा कि जालिमों तुमने हम पर जुल्म किया, तुम्हारे पास सूरज से ज्यादा कीमती रोशनी थी, तुमने उसको हमसे छुपा के रखा। इसलिए मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्ग दोस्तों, अपने पर रहम खाओ और इंसानियत पर शफ़क़त और रहम खाओ। मैं आखिरी किस्सा आपको सुनाता हूं और उसके बाद दुआ करूंगा। पर इससे पहले मैं आपसे एक वादा लेना चाहता हूं, आप उस पर हां भरेंगे तब तो सुनाऊंगा, वरना अभी खत्म करके दुआ करूंगा। बोलिए हाँ भरेंगे कि नहीं। अरे अभी हाँ तो कहना बहुत आसान है। अभी यहाँ से आने से पहले हमने अल्हम्दुलिल्लाह अहमदाबाद में बीच मार्केट में बात की, तो माशाल्लाह वहाँ सब ने जो उनकी तश्कील हुई सब खड़े हो गए। तो आप पहले बताइए कि हाँ हाँ भरेंगे, हाथ उठाकर बताइए, देखिए कौन भरेंगे। देखिए कुछ के हाथ उठे, कुछ के नहीं उठे, ये पता नहीं आप समझ रहे हैं कहाँ ले जाएगा, जंगल में तो नहीं ले जाएगा। अरे मुसलमान जंगल में भी जाता है तो मंगल हो जाता है। दिल के जंगल को साफ करने की जरूरत है, दिल हमारा गुनाहों का जंगल बना हुआ है, इसमें तौबा का खूबसूरत पानी डाल कर अस्तग़फ़िरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़म्बिन वतुबु इलैहि अस्तग़फ़िरुल्लाह, दिल के खताओं को धो दे, यही दिल फिर कर्म का खूबसूरत बाग बनेगा, ईमान का बाग, तकवे का बाग बनेगा।
याद रखें ये अल्हम्दुलिल्लाह इस्लाम के गलबे की सदी है, इस्लाम के गलबे की सदी है और वक्त आ गया है और खुदा की तरफ से फैसले हो रहे हैं। किसी किसी को में इस्लाम में दाखिल हो रही है ये तस्वूर नहीं है, इसलिए खुदा के पास अस्तग़फ़िरुल्लाह आज इस मजलिस में इरादा करो कि हम गुनाह छोड़ेंगे। पहला तो इरादा ये करो, अभी तश्कील नहीं शुरू हुई तो तश्कील का माहौल है, मगर उसमें पहला इरादा ये इरादा करो कि इंशाल्लाह चेहरे पे दाढ़ी रखेंगे। हाथ उठा के बताओ कौन कौन रखेगा, जिनके चेहरे पे है वो भी रखेंगे इंशाल्लाह, हम भी, हम दोनों हाथ उठाए हुए हैं चेहरे पे डाले, ये हमारी पहचान है बिल्कुल सच्चा मुसलमान। पहले किस्सा सुनो, आवास मैंने तश्कील का इरादा कर लिया और हम छोड़ने वाले नहीं, क्योंकि हम सस्ता, हम भी सस्ता नहीं आप भी सस्ता नहीं, आप ज्यादा कीमती है मैं थोड़ा कम कीमती हूं, मगर कीमत तो बारह लाई अल्लाह पाक कह रहे हैं, अल्लाह ने इंसान की कीमत लगाई क्या, लकद खलकना अल-इंसान फी अहसन तक़वीम, मालिक कह रहे हैं किस्सा बहुत दर्दनाक है, कहते हुए बहुत डर लगता है, पर अभी तस्करी में चुके आ गया इसलिए अब अलग भी नहीं कर सकते और आपसे तस्कील का वादा लिया हूं इसलिए भी बयान करना पड़ेगा, मगर है इतना दर्दनाक कि बयान करते हुए दिल बहुत हिलता है। खुदा हमारी आपकी हिफाजत फरमाए और सही समझ से मैं पहले उससे फिर आगे बढ़ूं और फिर आपसे कहूं, आप जरा इरादा करके हिम्मत करके बताओ कि इंशाल्लाह इस किस्से का जो हक है वो अदा करें। देखो जिंदगी खत्म हो जाएगी, खबर नहीं कब खत्म, बस आजकल जो हमारा काम है वो कर ले, खुदा ने चाहे तो काम बन जाएगा। पहले किस्सा सुनो, हजरत हकीमुल इस्लाम करीम व तैयब साहब रहमतुल्लाह अलैह जो हमारे अकाबिर मशायख में से और बड़े ज़ेनुकर अजीब व गरीब शख्सियत थे, खुदा ने इल्म और अमल का एक अच्छा समंदर बनाया था रहमतुल्लाह। हजरत का बयान इतना मीठा और इतना टेस्टी होता था जैसे दिल में शक्कर मिला रहे, जैसे शक्कर आप खाओ तो जबान में रखते हुए मीठी हो जाती है, कौन सी जबान तो मीठी होती है दिल मीठा हो जाता है, इसी तरह मेरे भाई ईमान मीठा है, नमाज मीठी है, कुरान की तिलावत मीठी है, अस्तग़फ़िरुल्लाह मीठा है, अस्तग़फ़िरुल्लाह बहुत मीठा है, खुदा के फ़ज़ल से अस्तग़फ़िरुल्लाह बहुत मीठा है, अल्लाह अकबर मीठा है, सुभानअल्लाह मीठा है, अल्हम्दुलिल्लाह मीठा है, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह मीठा है, या रब सल्लम सल्लम दायम नबरा अला हबीबी का खैर खल्क कुल्ली में मीठा है, दरूद मीठा, दुआ मीठी, नमाज मीठी, तिलावत मीठी, सच्चाई मीठी, ईमान मीठा, अमल मीठा, खुलासा है कि पूरा इस्लाम ए टू ज़ेड मीठा है। इस कायनात से इस्लाम अगर खुदा ना खास्ता खत्म हो जाए तो मिठास खत्म हो जाएगी, खुदा पाक की इज्जत और जलाल की कसम, खूबसूरत मिठाइयों की मिठास खत्म, गन्ने का रस फीका, सेब फीका, नारंगी फीकी, सारी मीठी चीजें फीकी हो जाएंगी अगर इस्लाम खत्म हो जाए। ये बाकी है, ये बाकी है, दरख्तों के रस सूख जाएंगे, समुद्र का पानी टोटल खारा हो जाएगा, गिजाएं खलास हो जाएंगी अगर इस कायनात से अल्लाह का पाक नाम खत्म हो जाए, इस्लाम रसीला बन जाए, जिधर से चलो रस भरा है। हज़रत हकीम इस्लाम रहमतुल्लाह अलैह ये किस्सा बयान फरमाते हैं, हज़रत फरमाते हैं रहिमहुल्लाह अल्लाह रब्बी अल्लाह रब्बी हज़रत फरमाते हैं कि मैं मक्के में था, मदरसा सोलदिया के अंदर हजरत का कैंप था, तो फरमाते हैं कि वहां के मोहतरम साहब थे
उन्होंने किस्सा सुनाया। क्या किस्सा सुनाया? कि जब फलस्तीन में हालात खराब हुए और बैतुल मक़दिस हमारे हाथ से चला गया, बैतुल मक़दिस हमारे हाथ से चला गया, अल्लाह हमें उसकी बारियाबी की तौफीक अता फरमाए, बैतुल मक़दिस की आज़ादी, उसकी बहाली, उसकी इज्जत को बहाल करने की तौफीक अता, दीन के गलबे का अल्लाह हमको जरिए बनाए और हमें सच्चा दीन का हकीकी नमूना बनाए। फरमाते कि जब फलस्तीन पे सख्त हालात आए, और आज कौन सा खिता है जहां हालात नहीं है बताओ, है? अपनों से गैरों के तो हालात है नहीं, उससे ज्यादा अपनों के भी सख्त हालात है ना। समझते कि हालात खराब हुए, यहूदियों का अपना बचाया है शर से, उस पर कब्जा हो गया, सख्त हमला, और ये मुकद्दस तारीखी हमारा किबला यहूदियों के हाथ में चला गया, जिसकी आज़ादी में सैयद उमर ने खून पसीना एक किया, जिसकी आज़ादी में सलाहुद्दीन अयूबी की कुर्बानियाँ हमारी तारीख का अटूट हिस्सा बनी है, वो खलास हो गया, हमारे यहाँ से खत्म हो गया, चला गया। तो फरमाते हैं कि उस वक्त हालात बहुत खराब थे, वहाँ एक शेख थे, बड़ी उम्र के आलिम थे, वो अपने बीवी बच्चों को, पूरे अहले अयाल को लेकर वहां से चले, 60-70 साल की उम्र थी उनकी, दाढ़ी के बाल सफेद, बूढ़े सामान है, बच्चे बच्चियां साथ में, वो बहुत तेजी से जा रहे थे, हाँफते कांपते जा रहे थे। फिर कहता हूं देखो इस किस्से का जो आ गया ना वो बोलना नहीं, वादा कर लिया है ना, हाँ बोलो ना भाई, चल इल्लल्लाह। वो बन गया तेजी से चलते हुए जा रहे, क्योंकि खौफ था यहूदियों का, गलबा हो चुका था, ए अल्लाह सुभान, उस खौफ के हालत में सख्त थक गए, सांस चल रही थी। देखा कि उधर से एक शख्स, एक गाड़ी आ रही, फौजी गाड़ी उधर से आ रही, और ये भी चले जा रहे, बच्चे साथ में, अहले अयाल साथ में, और वो खुद, वो गाड़ी करीब आई, फौजी उसमें और सब यहूदी, गाड़ी करीब में खड़ी हो गई, शख्स ने आवाज दी, खड़े हो जाओ, खड़े हो जाओ। अब रुक गए, कमांडर था उसने, उतरा, कहता भाई मैं कहाँ जाऊँ, कहाँ जाए, तू कहते हैं कि आपको खबर है कि हमारा ये वतन उजड़ चुका है, आपका कब्जा है, मैं एक खौफ महसूस करता हूं कि मेरी जान का खतरा है और उससे ज्यादा ईमान का खतरा है, तो मैंने वादा किया कि इस मुल्क से इधर करके चला जाऊं, थोड़ी दूर पर सरहद खत्म हो जाएगी, दूसरे मुल्क की बॉर्डर आएगी, हमारा पड़ोसी मुल्क है, वहां चला जाऊंगा, वहां आऊंगा। तो कहता आपको पता मैं कौन हूं, तो बताता है बोल कि मैं फौजी कमांडर हूं और ये यहूदी हूं, आप कैसे जाएंगे, कहां जाएंगे, आपको खबर कितनी दूर है, 80 किलोमीटर से ज्यादा दूर है अभी आपका फासला, और बूढ़े हो चुके हैं, हाँफ बढ़ गई, सांस आपकी उबल गई, ऐसे कैसे ले जाएंगे। तो कमांडर कहता है मुझे आपकी बुढ़ापे पे तरस आ रहा है, यहूदी कमांडर को भी बुढ़ों पे तरस आ गया, आज कितने ऐसे जवान हैं जिनको अपने बुढ़े माँ बाप पे तरस नहीं आ रहा है, अल्लाह हमें माफ कर। इसलिए हमारे जवान भाइयों बड़े बुढ़ों की कदर आदमत करी करेंगे इंशाल्लाह। उस शख्स ने कहा कि मैं आपसे कहता हूं लंबा फासला नहीं जा पाएंगे, मेरी गाड़ी पर बैठे और मैं खुद आपको पूछा था, वो कहते हैं कि मुझे खौफ हुआ कि पता नहीं ये धोखा दे रहा है और ये उसी पर भरोसा है, अल्लाह कर दे कहीं खाम खा धोखे में बैठा ले और ले जाकर खलास करे। वो कहते हैं मैं थोड़ी देर सोचने लगा, वो कमांडर कहता है आप डरे नहीं, मुझे आपके बुढ़ापे पर भ्रम आ रहा है, मैं आपसे
सही कहता हूं, खौफ ना खाएं, आप मेरी गाड़ी में बैठ जाएं और मैं आपको सड़क पे पहुंचा देता हूं। खैर बैठ गए, सच्चा नजर आया। और याद रखो, जब सच्चा आदमी हो तो वहां पे शक नहीं करना चाहिए। उसने बैठाया अपनी गाड़ी पे, उनको बैठा के ले गया, वो दूर ले गया। एक खेमा था, तंबू था, उस खेमे में उनको उतारा, उनको उतारा, कहा अंदर बैठो। वो बड़ा खेमा था, कहा अंदर बैठो। अंदर बैठाया वो, कुर्सी लाया, कहा कुर्सी पे बैठ गया। खुद उनको कुर्सी पे बैठा है और खुद वो कमांडर उनके पांव के नीचे बैठ गया और कहता है आपसे एक बात पूछूं। कहता पूछी, कहता आप हजरत उमर को जानते हैं? नजीरा सैयदना उमर को, हजरत उमर को जानते हैं? तो कहता है हजरत हाँ, क्यों नहीं जानेंगे, हमारे खलीफा अमीरुल मोमिनीन जलकद्र सहाबी हैं। कहा अच्छा, आपको खबर है? तो कहते जरा उमर के औसाफ बयानी, उमर की जिंदगी के औसाफ बताए। तो आलिम ने, शेख ने सैयदना उमर रज़ी अल्लाह अन्हु के हालात बताए। सैयदना उमर ऐसे थे, अल्लाह से खशियत खौफ वाले थे, पूरी खूबियाँ बयान की। तो वो बोला वो यहूदी कमांडर क्या कहते हैं, आप सही कहते, सैयदना उमर ऐसे ही थे। वो कहता है कि आप जरा ये बताइए कि सैयदना उमर ऐसे ही थे? कहता हाँ ये। तो उसके बाद वो कहता है कि आप देखें, ये खेमा तो देख रहे हैं आप, ये आपको कहा किसका खेमा है? क्या ये मुसलमानों का खेमा है? या मुसलमान मिस्र की फौज थी, वो भेजी गई थी हमसे लड़ने के लिए। और एक मुसलमान कमांडर था जिसके अंडर में 13-25 फौजी थे, ये उनकी टीम थी। यहाँ पर उनका खेमा आप देख रहे हैं, ये देखिए हराम खोरी, शराब खोरी की शक्ल देखी, कहा ये देखिए शराब की बोतलें लटकी हुई हैं, देख रहे हैं ना, ये बोतलें सब शराब की हैं। इनके घर में शराब की बोतलें थी सब रोल, और नाजायज हराम अल्लाह का नाजायज हराम खंजीर जैसी हरकत करने वाली औरतें थी, नियाज बिल्ला। ये मुसलमानों की खिदमत था, वो हमसे मादा लड़ने के लिए आए थे सतरुल्ला। अब सुनिए, हमने उनको खत्म कर दिया, हमने उनको खत्म कर दिया और खुद उनकी हुकूमत खराब करके छीन ली। फिर जो उसने जुमला कहा वो सुनो, उसने कहा अस्तगफिरुल्लाह, अरे भाई मैं कैसे कहूँ कि अल्लाह अस्तगफिरुल्लाह, अल्लाह हमें सही और सख्त दुश्मन मुखालिफ, इस्लाम का सख्त मुखालिफ दुश्मन अस्तगफिरुल्लाह कहता है सुनो साहब। कहा और शेख सुनो, जब तुम्हारी जिंदगी में तुम्हारे खलीफा सैयदना उमर रज़ी अल्लाह अन्हु की खूबियाँ थी, तुम औसाफ के उमर पर जब तक हयात और जिंदगी गुजारते थे तो तुम कुर्सी पर थे, हम तुम्हारे कदमों में नीचे जूते में बैठते थे, और जब तुमने उमर के खिलाफ जिंदगी गुजारी, उनकी सिफात को छोड़ दी, तो हम कुर्सी पर आ गए, तुम हमारे जूते में आ गए। और उसने कहा कि हम भी जानते हैं कि इस्लाम सच्चा दीन है, उसको कोई नहीं मिटा सकता, उसको हम नहीं खत्म कर सकते। ये झूठ कहते हो कि मुझको इस्लाम से दुश्मनी नहीं, हमको इस्लाम से दुश्मनी नहीं है, तुम जैसे मुसलमानों से दुश्मनी है। हम पूछ रहे हैं अपने आमाल की बद, आमाल बद की सियादारियों के नतीजे में, वरना अल्लाह सुब्हानहू की बाप दर तो बड़ी रहीम करीम जात है, अल्लाह दिनों को देने वाले हैं। ये सब इस्लाम की है और इस्लाम सबका है, मेरे आपके घर की जागीर नहीं है। जो अल्लाह को बताएगा कौन करेगा उसको इस्लाम।
मेरे भाइयों, हम तो खुद सच्चा पक्का मुसलमान बनो, अल्लाह के वास्ते अल्लाह के हुक्म के खिलाफ वर्जी छोड़ो। और अब तीन बातों की खास तश्कील करता हूं, वो आप पहले खुद बताओ, आप तो बता ही चुके हो कि तैयार हो रहे तीनों बातों के लिए हैं। इंशाल्लाह अब देखो इंशाल्लाह धीमा हो गया, अरे बोलो ना भाई इंशाल्लाह। पहली तश्कील तो ये है, ये पूरा मजमा खड़ा होकर ये बताए कि हम अपने अपनी जात के एतबार से भी और अपनी औलाद के एतबार से भी दीन सीखेंगे। खड़े होकर बताओ कौन तैयार है? माशाल्लाह, ये देखो पूरा मजमा खड़ा हो गया, ऐसा मजमा तुमको मिला ही नहीं, कम मिला है। और जगह पर पूरे बात बैठी हुएगी, दीन सीखेंगे सिखाएंगे। क्या मतलब? कि हमारा कुरान अगर सही नहीं है तो हम अपना कुरान सही करेंगे, नमाज सही नहीं है तो नमाज सही करेंगे भाई। और औलाद का मतलब ये है कि हम अपने औलाद को दीन सिखाएंगे, यानी उसको हाफिज बनाएंगे, आलिम बनाएंगे, दीन का खालिद बनाएंगे। ये तश्कील हुई, ठीक हो गई ना। दूसरी तश्कील है, इस तश्कील पर खड़ा नहीं करूंगा, तीसरी तश्कील पर फिर खड़ा करूंगा, यानी खड़ा मैं हाथ खड़ा करूंगा, हाथ उठा के आप बोले। अब दो तश्कीलों पे हाथ उठाना है। दूसरी तश्कील में भाई ये है कि इंशाल्लाह आज की बात से अब जब तक इंशाल्लाह जिंदा रहेंगे, अल्लाह हम आपको हयात तैयबा तवीला अता फरमाए, आमीन सुमा, इंशाल्लाह नमाज नहीं छोड़ेंगे, इंशाल्लाह बोलो ध्यान है, इंशाल्लाह चार मुझे नमाज नहीं छोड़ेंगे। पूरा मजबा अदा करते हैं भाई, जरा फिर से हाथ उठाओ दूर वाले भी, नमाज नहीं छोड़ेंगे। ये नमाज ऐसी छांव है, ऐसी छांव है सुभान अल्लाह, तो मैं कैसे आपसे बयान करूं। नमाज की छाव में मोमिन कभी घबरा नहीं सकता, नमाज ऐसी महबूब शहर है कि शैतान के हर हमले वाले तीर को फेर देते, ऐसी प्यारी चीज है। इसलिए दूसरी तश्कील नमाज की हो गई भाई। अब तीसरी तश्कील बहुत अहम है, वो बताऊं कि नहीं बताऊं? आप बताओ करेंगे, सही बताइए करेंगे। अरे मुझे आपसे बहुत उम्मीद है, और मैं तो यहाँ पर तस्करा अक्सर बयान में किया करता हूँ, बहुत माशाल्लाह यहाँ की मिट्टी बहुत जखीर है, इंशाल्लाह इस बस्ती को अल्लाह हमें तौफीक खैर अता फरमाए, अल्लाह हमें खास गरीबों की बस्ती बनाए, दाइयों की बस्ती बनाए, मकबूल बंदों की बस्ती बनाए, की बस्ती खुदा बनाए। ये नगरी खुदा के फजल से आलिम रहमानी के लिए करते हैं, अल्लाह हमको उसमें शामिल फरमाए। इसलिए मुझे बहुत उम्मीद है ये तश्कील हमने अभी अहमदाबाद में अल्लाह की तौफीक से की, वो आपसे भी करता हूँ। इसमें आप खड़े होकर बताएं कि भाइयों मुझको आपको, और ये असली है उस यहूदी फिरने की बात, एक तो ये पूरा मजमा खड़ा होकर बताए इंशाल्लाह हम खुद अपने घर को, खुद अपनी जात को गुनाहों के सख्त जहरीले असबाब से खुद अलग करेंगे, और इंशाल्लाह खास मेहनत करके महब्बत के साथ अपने खानदान को, खिते को, महल्ले को गुनाहों और खताओं से समझा बुझाकर पाक करने की, ईमानी माहौल बनाने की मेहनत करेंगे। इसके लिए कौन कौन तैयार है? अपने कदम से कबूल फरमा लीजिए, हमें दीन की आलमी मेहनत और हिदायत की प्रचार के लिए खुदा को कबूल फरमा तशरीफ रखिए। ये इरादे मेरे भाइयों इस खास वजह से कराए गए, याद रखें जब जमीन पर हम जैसे गुनहगार बंदे, सुब्हानअल्लाह, अल्लाह सुब्हानअल्लाह की रहमत
और उम्मीद करके खता गुना छोड़ने के इरादे किए जाते हैं, तो ये फरिश्ते नोट करते हैं कि हमारा आपका खड़ा होना वहां पेश किया गया है। जब बंदे गुना छोड़ने के फैसले करते हैं तो अल्लाह की रहमत जोश में आ जाती है और अल्लाह हिदायत के फैसले फरमा देते हैं, विलायत के फैसले फरमा देते हैं। क्या भाई, किस भाई का खड़ा होना कबूल हो जाए और कल क़यामत के मैदान में मेरी तुम्हारी दुल्ही बन जाए? कौन सा भाई किस नियत से खड़ा हुआ, कौन सा जवान किस नियत से खड़ा हुआ, अल्लाह के नोट हुआ, कौन वली की नियत से हदायत का प्रचार करने की नियत से खड़ा हुआ, अल्लाह को खड़ा होना पसंद हो जाए, अल्लाह की रहमत जोश में आती है। जहाँ से पता नहीं कि दुनिया में लोगों ने कितनी स्कीमें बनाई, कहीं पर कुछ लोग होंगे तो गुनाहों का खुदा खासा सबको स्कीमें बना रहे हैं, खराबतों की स्कीम बना रहे हैं। हम जैसे खराब गुनाहगार बंदे आज अल्लाह की तौफीक और रहमत से अल्लाह के घर की मां घर में बैठकर हमने उसकी तौफीक से गुनाह छोड़ने का हौसला ला दे दिए हैं, अल्लाह की रहमत जोश में आती है। ए अल्लाह, इस इरादे को कबूल फरमा दे और हम कमजोरों को इसमें से इस्तेमाल अदा फरमा दे और चलने वाला बना दे। अब दुआ بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين إلهنا خير الرحمين والصلاة والسلام على نبينا حبيبنا سيدنا خير البرية شفيعنا نبينا ولنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين رب اغفر وارحم أنت خير الراحمين إلى نبي ہماری کوئی امت کی پیدائش سے لے کر تک کی ہر چھوٹی بڑی خطا کو معاف فرما اللہ، ہمارے دل سے گناہوں کی غفلت، گناہوں سے گناہوں کے اللہ دل گندگی کو میل کو اللہ خطاؤں کے میل کو ہمارے قلب سے خدا صاف فرما دے، پاک فرما دے، ہمارے دل کو خطاؤں سے پاک فرما دے، ولایت والا دل عطا فرما، صدیق والا دل عطا فرما، آنکھوں میں نور تقوا، زبانوں میں نور تقوا، کانوں میں نور تقوا، اللہ قلب میں نور تقوا، اللہ دماغ میں نور تقوا، ہاتھوں میں نور تقوا، پاؤں میں نور تقوا، خلوت میں نور تقوا، جلوت میں نور تقوا، اللہ زندگی کے ہر شعبے میں تیری محبت، تیری محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت عطا تعالی اور نور اور ایمان کا تقوا کا نور عطا فرما دے، اللہ اس مجموعے کو معاف فرما دے، قبول فرما لے، اللہ قبول فرما لے، اللہ قبول فرما لے، ہم تیرے بہت گناہگار بندے ہیں، گھنٹوں سے زیادہ اوپر ہو گیا، سردی کی ٹھنڈی رات ہے، تیرے بندے دور دور سے آئے ہوئے، تیرے دین کی محبت میں، تیرے پاکدار پر درود شریف کی محبت میں، اور تیرے محبوب سیدنا فخر العالم نبینا سیدنا نبی الرحمہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں اللہ یہ مجمع بیٹھا ہے، تیرے دین کی مجمع محبت میں بیٹھا سن رہا ہے، اللہ بچے بھی ہیں بڑے بھی ہیں، اللہ خبر نہیں کہاں کہاں سے لوگ سن رہے ہیں، ماں بہنیں بھی سن رہی ہوں گی، اے اللہ ان کی برکت سے ہم سب کی بخشش فرما، مغفرت فرما، ہمارے دل کو غفلت سے پاک فرما، خطاؤں سے پاک فرما، ایمان کا تقوی کا اللہ خاص نور عطا فرما، حیا کا نور عطا فرما، اے خدا حقیقی ایمان، خشیت والا ایمان، تخلو والا ایمان، اے خدا حلاوت والا ایمان عطا فرما دے، اللہ ہماری نمازوں کو جاندار بنا دے، اللہ ہماری تلاوت کو جاندار بنا دے، اللہ سچا مومن بنا، کامل مومن بنا، کامل موحد بنا، کامل متقی بنا، کامل ذاکر و شاغل بنا، ہدایت کا نور عطا فرما اور لاکھوں کی ہدایت کا ذریعہ بنا لے، اللہ اس مجمع کو معاف کر دے، قبول فرما لے، اللہ قبول فرما لے، پوری امت کی مغفرت فرما دے، آج یہاں مجلس میں جو آئے کسی کو بھی خالی مت رکھ مولا، یہاں جو آ گیا سب کی مغفرت فرما دے، کسی کو محروم مت فرما، اللہ جو آیا خواہ تھوڑی دیر کے لیے آیا، کہاں سے بھی آیا، اللہ سب کی مغفرت فرما، مغفرت فرما دے، اللہ مغفرت فرما دے، اللہ بخشش فرما دے، مغفرت فرما دے، مغفرت فرما دے، ہمارے خطاؤں سے دل کو پاک کر دے، ہماری سیئات کو حسنات میں بدل دے، اے اللہ تو قبول کرتا ہے تو بندہ ایک منٹ بھی بڑی بنتا ہے، اللہ تو ہی نے تو گناہگاروں کو بخشا، خطاکاروں کو بخشا، تیری رحمت کا خاص صدقہ ہے کہ ہم خطاؤں کے باوجود اس زمین پہ چل رہے ہیں، لا تیرا علم نہ ہوتا، تیری مغفرت نہ ہوتی تو ہوائیں ہم کو کب خلاص کر چکی ہوتی، زمین پھٹ چکی ہوتی اور ہم ختم ہو چکے ہوتے، اے خدا اگر تیری بخشش مغفرت نہ ہوتی تو خطرہ تھا کہ آسمان سے بجلی گرتی اور ہم تباہ ہو جاتے، لیکن مولا صدقہ ہے تیری رحمت کا، صدقہ ہے تیری بخشش کا، صدقہ ہے تیری رحمت کا کہ تو نے ہمیں نبھایا، ہم نہیں بھائے تب بھی تو نبھایا، اے اللہ آج تو معاف کر دے، اے اللہ آج تو معاف کر دے، اے اللہ معاف کر دے،
दिल बहुत गंदा हो चुका है अल्लाह, हमारे दिल को साफ कर दे अल्लाह, अल्लाह इस मजमे की मफरत फरमा दे, हम सबकी मफरत फरमा दे, इस सोई हुई उम्मत को जगा दे, इस सोई हुई उम्मत को जगा दे। अल्लाह हमको तूने दुनिया भेजा था कि हम तुझे अपना बना लेते और हम तेरे बन जाते, तेरा महबूब बन के जिंदा होते और लाखों मर्दों को तेरा महबूब बनाते, और हम भूल गए इस वक्त को। अल्लाह आज तौबा कर रहे हैं तमाम गफलतों से, खताओं से, अल्लाह माफ फरमा और हमारी तौबा कबूल फरमा दे। इस जगत को हमारे लिए खैर का गवाह बना दे, अल्लाह तौबा का गवाह बना दे, विलायत का गवाह बना दे, अल्लाह मगफरत का गवाह बना दे। इस जगह को कबूल फरमा ले, इस पूरे मजमे की मगफरत फरमा, उम्मत की मानदों की मगफरत फरमा, बड़े बूढ़ों की मगफरत फरमा, जवानों की मगफरत फरमा, अल्लाह हर तबके की मगफरत फरमा दे। अल्लाह भटकी हुई इंसानियत को हिदायत अता फरमा दे, भटकी हुई इंसानियत को हिदायत अता फरमा दे। अल्लाह तेरी जन्नत में तेरे तमाम बंदे चले जाएं तो तेरी रहमत का सदका होगा, अल्लाह ये सदका फरमा दे। तेरी जन्नत में तमाम बंदे चले जाएं तेरे महबूब सिद्दीक़ आकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत में इजाफा हो जाएगा, और तेरा महबूब आकरम सिद्दीक़ फ़ख़्रुल आलम खलील बरिया आकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कल्ब खुश हो जाएगा। अल्लाह इसकी इसकी तो खास फैसला फरमा दे, आज की रात को इसका खास जरिया बना ले और हमें इसकी मेहनत के लिए कबूल फरमा ले। अल्लाह नबी अब तक हम बहुत भटके, अल्लाह भटकने से बचा दे, अल्लाह इस उम्मत को जगा दे, उम्मत की बिगड़ी बना दे। अल्लाह इस मजमे में जो भी बैठे हैं सबको तू नवाज दे, आज की इस महफिल को कबूल फरमा ले, अल्लाह मफरत का फैसला उतार दे, रहमत की बारिश बरसा दे। हम इस मजलिस से उठे तो हमारी मफरत हो चुकी हो, हमारी खताएं धुल चुकी हो, हमारे खास नाम और यह सिद्दीकीन में तू लिखा हो। अल्लाह इसका फैसला तू फरमा दे, फैसला फरमा दे, विलायत की राह दिखा दे, तकवीर की राह दिखा दे, हिदायत की राह दिखा दे और उस पर चला दे, बातिल को बातिल दिखा दे, उससे बचा दे और उसको मिटाने की तौफीक अता फरमा। अल्लाह ताले सारे इंसान जिन्नात को हिदायत अता फरमा। ये तेरी मखलूक है मौला, इस्लाम सबके लिए है, तेरी बागदार सबके लिए है, तेरे महबूब सल्लल्लाहु सबके लिए है। अल्लाह इसके फैसले फरमा और इसकी मेहनत के लिए हमें कबूल फरमा, हमारे आल औलाद को, बीबी बाल बच्चों को, पूरी उम्मत को नेक साले मुंतकी बना। अल्लाह उम्मत के कर्ज को दूर फरमा, हरस से बचा ले, भरस से बचा ले। अल्लाह उम्मत को मकरूज होने से बचा ले, उम्मत की परेशानी को दूर फरमा, बीमारों को शिफाए कामिल आमीन आमीन से फरमा। जिन घरों में हमारे बच्चे बच्चियां भी लेकाई हैं, अल्लाह उनके अच्छे घरों का इंतजाम फरमा, बीमारों को शिफा अता फरमा, उम्मत में किसी को मखरूज का मोहताज बना, अपना मोहताज बना कर, गैरों के शर से बचा, अपनों के खतरे शर से बचा, जालिमों के खतरे शर से बचा, इस मुल्क को हिदायत का मुल्क बना दे, सारे आलम में इस्लाम को गालिब फरमा दे। अल्लाह अपना महबूब महबूब बंदा बना, महबूब बंदा बना, अपने महबूब हम सब के आका सैयदना उमर अकरम फखरे आलम दुनिया में मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत काबिल अदा फरमा, अज़मत काबिल अदा फरमा, इत्तेबा काबिल अदा फरमा, आज सल्लम की इत्तेबा में जीना, आज सल्लम की मोहब्बत का आपने मरना नसीब फरमा। अल्लाह जो काजना कबूल फरमा, सबका अमल की सआदत अदा फरमा, हक की आवाज को गालिब फरमा, बातिल की आवाज को दबा दे और खत्म फरमा, हमारी हक की आवाज को आलम में पहुंचा, अल्लाह तेरे दीन के हक के गलबे का हम सबको जरिया बना दे, कबूल फरमा ले। अल्लाह इस मजलिस के लिए तेरे जिन बंदों ने जिक्र की उनकी दुनिया आखिरत दोनों बना दे, हम सब से दीन का बड़ा बड़ा काम ले, कबूल फरमा ले। अल्लाह जिन भाइयों ने हमसे दुआ के लिए कहा कि हम पर उनका हक है, अल्लाह हमारे उन सब की दुनिया आखिरत की जरूरतों को गैर से पूरा फरमा, हमारे जिंदा मुर्दा की मफरत फरमा, माँ बाप की मफरत फरमा, ऐदा कल की मफरत फरमा, पूरी उम्मत मुस्लिमा की मफरत फरमा, हमारे सरदार की मफरत फरमा, हमारे काबिल मशायख के दर्जे बुलंद फरमा, जो जिंदा व हया है उनको उम्र में बरकत अता फरमा, सेहत को हिम्मत हौसला अता फरमा, हमें उनसे अहले बैत की तौफीक अता फरमा, खुसूसन हमारे हजरत शेख मुर्शिदी रहमत अल्लाह तआला के उम्र में सेहत कुवत में हिम्मत हौसले में आजाए मंसूर बरकत अता फरमा, ए अल्लाह गैब से उनकी पूरा होने का असबाब हो गया फरमा, हमारे दुआ को कबूल फरमा, जन्नत को कबूल फरमा, आमीन। सुभान रब्बिक रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून व सलामुन अला मुरसलीन अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन وصلى الله على سيدنا نبينا خير البريه محمد وآله وصحبه